अभी हम एक बोलेरो में एसी का गैस डाल रहे हैं और एसी गैस टॉपअप कर रहे हैं। जय हिंद दोस्तों, आज हमारे पास एक बोलेरो आई हुई थी एसी गैस चार्ज करने के लिए और गैस टॉपअप करने के लिए। अभी अपना हमने गाड़ी स्टार्ट करवा लिया है, कंप्रेसर भी स्टार्ट है। इसमें कंप्रेसर छोटा लगा हुआ है क्योंकि गाड़ी इसमें छोटी है। अभी देखते हैं इसमें कितना चालू में कितना बता रहा है प्रेशर। अभी कंप्रेसर भी चालू है और इंजन स्टार्ट है। जो सक्शन है वो बता रहा है 20 से 22 psi के आसपास और डिस्चार्ज बता रहा है 275 psi के आसपास। यह माइनस की प्लांट है और इसमें गैस कुछ अलग डलती है। तो अभी इसमें जो कूलिंग की समस्या थी और टेम्परेचर माइनस में नहीं आ रहे थे, वो अब गैस टॉपअप करने के बाद पूरी हो चुकी है। तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद। इसमें गैस आती है कौन सी बताना।